छोटे भाई जाने दो, मुझे जाने दो, मुझे जाने दो। कहाँ रह गया पप्पू? यहाँ तो कोई नहीं है। अरे पप्पू कहाँ रह गया? चलो लप्पू से पूछता हूँ। ए लप्पू, वहाँ क्या देख रहे? पप्पू कहाँ है? पप्पू ने एकदम सही बोला था। कल धमाकेदार एंट्री होगी अंगूठी के साथ, चाहे तुम देख लेना। दोस्तों, आप भी अपने दोस्तों से इतना प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक कर दो।